दोस्तों, नोएडा में बने सुपरटेक ट्विन टावर को 28 अगस्त 2022 को ढहा दिया गया, जिसके पीछे कई सारी बातें सामने आ रही है। जैसे कि उन्होंने कई सारे नियमों का उल्लंघन किया था, जिसमें दोनों टावरों के बीच की दूरी 20 मीटर होनी चाहिए थी, पर इनके बीच की दूरी कुल 9 मीटर थी। टावर की ऊंचाई भी बहुत ज्यादा थी। पास की बिल्डिंगों से उचित दूरी का भी ख्याल नहीं रखा गया था, जो उनके लिए खतरनाक भी हो सकता था। एक रूल के अनुसार ऊंची इमारतों के आसपास खुली जगह का प्रावधान होता है, पर इन्होंने उसका भी पालन नहीं किया, जिससे पास के रेजिडेंशियल एसोसिएशन वेलफेयर ने भी विरोध करना शुरू कर दिया। ट्विन टावर के निर्माण के दौरान अग्नि मानदंडों और खुले स्थान के मानदंडों का भी ख्याल नहीं रखा गया था, जिसके चलते इस भ्रष्टाचार वाली बिल्डिंग को गवर्नमेंट द्वारा डिमोलिश करवा दिया गया। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।